ये चूहों के पापा अपने बच्चों को बिल्ली से बचने की ट्रेनिंग दे रहे थे। अरे साला। और इधर ये बिल्ली भी अपने बच्चों को चूहा पकड़ने का ज्ञान दे रही थी। चूहे के पापा छुटकू को चूहेदान से रोटी निकालने को बोलते, तो छुटकू अंदर जाकर है मुझसे कोई स्मार्ट। लेकिन इस चूहे की एक छोटी बिल्ली से गहरी दोस्ती थी। दोनों साथ में डांस भी करते थे। लेकिन तभी छोटी बिल्ली गटर में गिर जाती है। बिल्ली की माँ आवाज सुनकर आती है। चूहा अपने दोस्त को बचाने के लिए गटर में कूद जाता है। छोटी बिल्ली डूबने वाली थी। तभी ये चूहा उसे अपनी पूंछ देता है और दोनों बच जाते हैं। अब बिल्ली और चूहों में दोस्ती हो चुकी थी। तभी बिल्ली को याद आता कि एक बार चूहे ने इसकी आंख में हमला किया था, तो ये भी अपना बदला लेने लगती है और चूहे बिल्ली में फिर लड़ाई हो जाता है।